दोस्तों ये दोनों लड़के इस छोटे से लड़के को बेहोशी की दवा सुगा देते हैं और उस लड़के को बेहोश कर देते हैं और उसे एक सुनसान जगह ले जाते हैं। उस लड़के को पेड़ के सहारे रस्सी से बांध देते हैं। जब वे दोनों लड़के उस लड़के को पेड़ के सहारे बांध रहे होते तभी वहाँ एक लड़का जो वहाँ लकड़ियाँ बीन रहा होता उन्हें देख लेता है। वह लड़का उसे बचा पाएगा? उसे देखने से पहले अगर आप भी अपने पापा से सच्चा प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब देना है और कमेंट में आई लव माई पापा। इस मौके का फायदा उठाकर वह लड़का उस लड़के के ऊपर जोर से वार कर देता है। एक लड़का फोन करने के लिए वहाँ से चला जाता है और उस लड़के को बचा लेता है।